आज कोई कुत्ता नहीं दिखाई दे रहा है। गड्डी लैम्बोर्गिनी पीले रंग दी मैनू कहंदी ए चलावे स्लोली। ये ले भाई बिस्किट। अरे भाई क्या बात है, सुबह सुबह बिस्किट? अरे भाई मैं रोज सुबह सुबह कुत्ते को बिस्कुट खिलाता हूँ, लेकिन आज कोई कुत्ता नहीं दिखा। फिर मैंने सोचा तू भी तो एक कुत्ता ही है। नहीं, हम लोगों ने गरीबी देखी है, मैंने बहुत दुख झेले हैं,